नमस्कार, अंकिता की रसोई में आपका स्वागत है। आज हम घर पर बनाएंगे मोमो। मोमो बनाने के लिए यहाँ मैंने एक गाजर को कद्दूकस कर लिया है। एक प्याज ले लेंगे बारीक काट कर। आधा केजी मैंने पत्ता गोभी ली है जिसको मैंने कद्दूकस किया है। दोस्तों, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आधा चम्मच इसमें नमक डाल देते हैं और सब्जियों में अच्छे से मिक्स कर देते हैं। नमक डालने के बाद इसे 2-3 मिनट ढककर रख देते हैं ताकि जो सब्जियों में से पानी है वो निकल जाए। मोमो तो हर किसी को खाना पसंद होता है, बच्चे हो या बड़े। ये स्पाइसी फूड सबको बहुत ज़्यादा पसंद आता है, तो एक बार इस तरीके से आप भी मोमो बनाकर ज़रूर खाइएगा। मैं उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर आप वीडियो को लाइक करेंगे तो वो भी अच्छा है। अगर आपको नहीं पसंद आती है तो आप इसे डिसलाइक भी कर सकते हैं। सारी सब्जियों में हमने नमक को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसे ढककर साइड में रख देते हैं और अब हम मोमो के लिए आटा गूंद कर तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए यहाँ मैंने ली है 1 कटोरी मैदा। अब मैदे में हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे। अब इसमें 2 चम्मच भर के हम रिफाइंड ऑयल डाल देंगे। तेल डालने के बाद आटे को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देना है। और देखिए, तेल आटे को हमने बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसका थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर हमें आटा लगाना है। जैसे हम चपाती का आटा लगाते हैं वैसा ही आटा हमें इसका लगाकर तैयार करना है। ज़्यादा सख्त आटा हमें इसका नहीं लगाना है, नरम आटा लगाएंगे हम इसका। और थोड़ा थोड़ा पानी करते हुए हमें इसका आटा लगा लेना है। एक साथ ज़्यादा पानी मत डालिएगा, नहीं तो आटा ज़्यादा पतला हो जाएगा। आपको थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालना है। आटा लग चुका है। अब आटे को हमें 10 मिनट के लिए ढककर रख देना है ताकि आटा अच्छे से सेट हो जाए। एक बार सब्जी को भी चेक कर लेते हैं और देखिए सब्जी में से पानी निकल गया है। अब इस तरह से हम एक कॉटन का कपड़ा ले लेंगे और उसको किसी बर्तन के ऊपर रख देंगे और ये सारी सब्जी हम उस कॉटन के कपड़े के अंदर डाल देंगे। और देखिए, कॉटन के कपड़े के अंदर हमने सारी सब्जी डाल दी है। अब इसे बिल्कुल अच्छे से हमें निचोड़ देना है ताकि सब्जियों में जितना पानी है वो सारा अच्छे से निकल जाए। इस तरह से हमें दबा दबा कर इसका पूरा पानी निकाल देना है। और देखिए, सब्जी को हमने बिल्कुल अच्छे से दबा दबा कर इसका सारा पानी निकाल दिया है। इस पानी को आप फेंकिए मत, इसका आप आटा लगाकर तैयार कर सकते हैं या फिर आप इसका सूप भी बना सकते हैं। अब सारी सब्जी को हम एक बर्तन में डाल देते हैं और देखिए सब्जी बिल्कुल अच्छे से ड्राई हो गई है, इसका पूरा पानी अच्छे से निकल गया है। अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच भर के अदरक लहसुन कुटा हुआ, 3-4 बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ इसमें हरा धनिया डाल देंगे और थोड़ा सा बिल्कुल नमक डालेंगे, क्योंकि पहले भी हमने इसमें नमक डाला था लेकिन वो पानी के साथ निकल गया है, इसलिए हमें इसमें थोड़ा सा नमक और डाल देना है। अब सारी सब्जियों को बिल्कुल अच्छे से हमें मसालों के साथ में मिक्स कर देना है। एक बार फिर से आपको याद दिलाना चाहूँगी, अगर अभी तक आपने मेरी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और देखिए, सब्जी को बिल्कुल अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम 2 चम्मच तेल डाल देंगे। और तेल डालने के बाद में एक बार फिर से इसे बिल्कुल अच्छे से हमें मिक्स कर देना है। और देखिए, आटा भी बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है। अब आटे में से थोड़ा सा आटा तोड़ लेंगे और इसकी हमें बिल्कुल छोटी छोटी सी लोइयाँ बनाकर तैयार कर लेनी है। इतने बड़े साइज़ की हमें लोई बनाकर तैयार कर लेनी है। एक बार और आपको बनाकर दिखाऊंगी। और देखिए, इतनी बड़ी हमें इसकी सारी लोइयाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और इस लोई को बेल कर तैयार करेंगे। लोई को हमें पूरी से भी छोटा बेलना है, देखिए। और इसे हमें बिल्कुल बराबर बेलना है, एकदम पतला। और देखिए, बस इतना ही बड़ा बेलना था। अब 1 चम्मच भर के हम सब्जी इसके बीच में रख देंगे। अब बेले हुए आटे को हमें इस तरह से हाथों में उठा लेना है और इसको इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा हमें फोल्ड करते रहना है ताकि मोमो की शेप आ जाए। इस तरह से सारे आटे को हमें अच्छे से फोल्ड करते हुए बंद कर देना है। चारों तरफ से हमें इसे बिल्कुल अच्छे से बंद करते हुए मोमो की शेप देकर तैयार कर देना है।
मोमो को स्टीम करने के लिए यहाँ मैंने एक कढ़ाई ले ली है। अब हम इसमें डाल देंगे 1 गिलास भर के पानी और पानी को बिल्कुल अच्छे से बॉईल कर लेना है। और उसमें हमें इस तरह से एक छलनी रख देनी है और छलनी के चारों तरफ बिल्कुल अच्छे से हमें तेल लगा देना है ताकि मोमो इसमें चिपके ना। और अभी एक-एक करके हमें सारे मोमो इस छलनी में रख देने हैं और गैस का फ्लेम हमें हाई रखना है ताकि इसमें ज़्यादा से ज़्यादा भाप बने, जिसमें मोमो अच्छे से स्टीम हो जाए। और देखिए सारे बने हुए मोमो इसमें रखने के बाद में इसे हम प्लेट से ढक देते हैं। 10 से 15 मिनट बाद हम मोमो को खोलकर चेक कर लेते हैं और देखिए मोमो बिल्कुल अच्छे से स्टीम हो गए हैं। अब सारे मोमो को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इनके साथ मैंने बनाई है तीखी लाल मिर्ची की चटनी। आप भी एक बार इस तरीके से मोमो घर पर बनाकर खाइएगा। बच्चों और बड़ों सभी को ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं और बाज़ार में ये थोड़े महंगे भी मिलते हैं, इसलिए हम इन्हें अच्छे से नहीं खा पाते हैं। लेकिन घर पर अगर हम इसे बनाकर खाएंगे तो बच्चे भी खुश हो जाएंगे और आप भी खुश हो जाएंगे। तो देखिए बाकी के मोमो भी हम इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो आपको मेरी ये मोमो की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। थैंक यू।